सबसे नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप आपका होस्ट बाइकर्स हूँ। तो दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ, अगर आपकी टाइमिंग चेन आवाज़ कर रही है तो किस तरीके से आप सही कर सकते हैं। तो हमारे साथ बने रहिए दोस्तों वीडियो में। दोस्तों टाइमिंग चेन टाइट करने के लिए दोस्तों एक टेंशनर लगा होता है यहाँ, ये देखिए टेंशनर है टाइमिंग चेन का। तो दोस्तों अगर आपको टाइमिंग चेन टाइट करनी है तो दोस्तों ये 10 नंबर का बोल्ट खोलना है अगर आपको टाइट करनी है। बाकी दोस्तों यहाँ टाइमिंग चेन लगी होती है पूरी, और ये जो टेंशनर है उसको उसके यहाँ प्लास्टिक का एक गाइड लगी होती है ऐसे करके, जो कि नीचे टाइट होती है और ऐसे करके होती है, और उसको ये टाइमिंग चेन जो है दबा के रखती है। तो इसको आप खोल लेना है, और इसको खोलने के बाद दोस्तों ये जो है आपको ये एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। ये देखिए जैसे आप लूज़ कर रहे हैं तो इस पर आएगा। तो दोस्तों ये टाइट हो गई है, और दोस्तों लूज़ अगर आपको लूज़ करनी है तो आप टाइट करेंगे। ये देखिए, और दोस्तों ये ऑटोमेटिक काम करता है, ये आपको टाइट वाइट करने की ज़रूरत नहीं होती है। वैसे अगर टाइट नहीं हो रही है, बाई चांस वाली बात है, तो आप एक बार चेक करें। अगर नहीं उसमें सीक्वेंस में आ रही है तो एक बार आप यहाँ से टाइट कर सकते हैं। अगर टाइट नहीं हो रही है तो दोस्तों आपको या तो टेंशनर ख़राब है, टाइमिंग चेन रिप्लेस करानी पड़ेगी। दो चीज़ का अंतर पड़ता है। बाकी मैं आपको टेंशनर एक बार ही खोल के दिखा देता हूँ किस तरीके से वो जो है काम करता है। टाइमिंग चेन का टेंशनर है, और यह मैंने ये वाला निकाल लिया है इसका। तो दोस्तों ये किस तरीके से टाइट करता है, ये देखिए इसके अंदर दोस्तों टाइट करने का जुगाड़ होता है। इन पेज का यहाँ डाल के आप टाइट कर सकते हैं। और ये देखिए ये दोस्तों ये जो है ऑटोमेटिक होता है, ये जो है ऑटोमेटिक है दोस्तों। ये जो है दोस्तों ऑटोमेटिक होता है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ एक देखिए यहाँ जगह है टाइट करने की, एंटी क्लॉकवाइज आपको घुमाना है और ये बैक हो जाएगा इस तरीके से। तो ये अपने आप टाइट हो जाता है, आपको टाइट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आपको टाइट नहीं हो रहा है, बाई चांस वाली बात है, तो आप एक बार इसको चेक करें। अगर इसको चेक करने के बाद भी बात नहीं बन रही तो आपको इसकी टाइमिंग चेन जो है रिप्लेस करानी पड़ेगी। ये दोस्तों कंपनी का जो है दोस्तों एडविक कंपनी का है, और प्रीकॉल में भी दोस्तों जैनमैन आता है। ये देखिए ये हमने जैसे कि लूज़ कर दिया है, ये ऐसे करके अंदर जो प्लास्टिक गाइड होती है दबा के रखता है। बाकी जैसे जैसे आपकी चेन लूज़ होती रहती है, हल्का हल्का लूज़ हो के पूरा लास्ट हो जाता है। ये कुछ ऐसे रहता है, ये टाइटिंग पे इतना आ रहा है। अभी जैसे हमने लूज़ किया वहाँ उसमें लगा के, तो ये ऐसे करके धीरे धीरे करके जहाँ टाइमिंग चेन लूज़ हो जाएगी, प्लास्टिक की वो आएगी, उसे रोक लेगी। धीरे धीरे करके जैसे जैसे टाइमिंग चेन लूज़ होती जाएगी एकदम लास्ट पहुँच जाएगा। तो ये काम सारा ऑटोमेटिक होता है। तो अगर आपकी टाइट नहीं होती है तो उसके बाद दोस्तों आपको जो है इसकी टाइमिंग चेन रिप्लेस करानी होती है। तो मैं आपको एक बार उसमें लगा के आपको चेक करा देता हूँ कि किस तरीके से काम करता है, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए अंदर एक गाइड होती है दोस्तों प्लास्टिक की, अगर नज़र नहीं आ रही है तो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये देखिए ये प्लास्टिक की गाइड है अंदर, जो कि यहाँ लगती है और इसको टाइट रखती है। टाइमिंग चेन को जो है वो टाइट रखती है दोस्तों इसको मैं पहले लगा लेता हूँ उसके अंदर, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह टाइमिंग चेन जो है टाइट होती है। पहले हमने ऐसे ही लूज़ कर लिया है ताकि, क्योंकि अगर टाइट कर दूँगा तो ये डलेगा नहीं। लूज़ कर दिया है। और उसके बाद दोस्तों इसके जो नट हैं वो मैं टाइट कर लेता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों अभी ये लूज़ हो रखा है, तो हम पिन पेचकस लेंगे और पिन पेचकस से इसे उल्टा घुमाएंगे। ये देखिए ये ऑटोमेटिक इसे टाइट हो चुका है दोस्तों। ये भी हमारा सही है, और हमारी दोस्तों अभी तक टाइमिंग चेन भी सही है। बाकी मैं आपको दिखाने के लिए दोस्तों मैंने ये वीडियो बनाई है आपके सामने, क्योंकि दोस्तों ये जो गाड़ी है वो ज़्यादा चली नहीं है। और दोस्तों इस तरीके से टाइट कर लें। अगर दोस्तों ये भी अगर आपका टाइट नहीं हो रहा है, अगर आपकी ये इस तरीके से बैक नहीं जा रहा है, जैसे मैंने आपको दिखाया बैक जाना चाहिए, तो इसका मतलब दोस्तों टेंशनर ख़राब है। और अगर आपकी जो टाइमिंग चेन आवाज़ कर रही है और ये भी सही है, तो दोस्तों आपकी टाइमिंग चेन आपको रिप्लेस करानी पड़ेगी। तो दोस्तों ये जैसे कि हमने यहाँ देख लिया है, और उसके बाद दोस्तों हम ये नट लगा देते हैं। ये दोस्तों ज़्यादातर सारी गाड़ियों में होता है, सुपर स्प्लेंडर में भी दोस्तों यही है, आपकी शाइन में भी दोस्तों मिल जाएगा आपको, होंडा की हर गाड़ी में दोस्तों आपको ये मिलेगा टेंशनर।
बाकी बजाज की भी सारी गाड़ियों में टेंशनर मिलेगा आपको। और यहाँ टाइमिंग चेन होती है पूरी, यहाँ इस तरीके से कुछ, और चलती है। और ये जो है इसको प्लास्टिक को टाइट करता है, टाइमिंग चेन को टाइट करती है वो प्लास्टिक। दोस्तों ये इसका पूरा सिस्टम है, चलने का तरीका है। तो दोस्तों हमारी वीडियो दोस्तों यहीं तक थी। अगर आप टाइमिंग चेन टाइट करना चाहते हैं इस तरीके से कर सकते हैं, नहीं करते तो रिप्लेस कराइए। तो दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और कोई दिक्कत परेशानी आपको किसी बाइक वगैरह में आ रही है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमें कमेंट में बताएं अगर आप किसी भी गाड़ी में दिक्कत परेशानी आ रही है तो मैं उसका जल्द से जल्द निवारण करूँगा। तो दोस्तों वीडियो यहीं तक, धन्यवाद दोस्तों।